हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल प्रैंकस्टर शेखर चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके दोस्त शेखर लेकर आ गया हूँ फिर से एक शानदार प्रैंक वीडियो। आप देख सकते हैं मैं कहीं दूसरा जगह में हूँ और ये है छत का एक तो छोटा सा रूम जहाँ मैं ससुर जी आने के बाद से सोता हूँ और अंजलि मेरी बेटी और ससुर जी नीचे सोते हैं। और अभी सुबह का करीबन 5:30 हुआ है और मैं सोचा चलो एक मज़ेदार प्रैंक करता हूँ आपके लिए और देखते हैं आप कैसे रिस्पॉन्स करते हैं प्रैंक के ऊपर। चलिए नीचे जाते हैं और प्रैंक करते हैं। आप लोग देखते रहिए प्रैंक को। अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए और चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, लाइट ऑफ कर देता हूँ, अभी भी बाहर में अंधेरा है। चलिए दोस्तों, फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि सब तीनों जन सोया हुआ है गहरी नींद में और मैं अभी अपना प्रैंक स्टार्ट करता हूँ। और मैं कभी कभी सुबह आके भोर 5 बजे या 4 बजे अपना कंप्यूटर में काम करता हूँ तो लाइट ऑन कर देता हूँ, इससे कोई शक नहीं होगा। तो चलिए मैं लाइट ऑन कर देता हूँ, उसके बाद मैं प्रैंक शुरू कर देता हूँ। A few moments later. तो गाइस, मैं कैमरा को एकदम सीलिंग के ऊपर वेंटिलेटर में हाइड कर दिया हूँ और आप नीचे का नज़ारा पूरा देख सकते हैं। मैं अभी लाइट ऑन करके फ्लोर में जो सो जाऊँगा। इतना जोर से क्यों खनाटे रहे हो?
क्यों खराटे ले रहे हो इतना जोर से? ऊपर सो रहे थे, यहाँ पर आकर सो गए और सो रहे हो, ठीक है? ऐसे कोई खराटे लेता है कंप्यूटर क्या? में काम करना है तो नींद लगा मुझे, सो लूं। मैं कहाँ खराटे ले रहा हूँ? तो कौन ले रहा है? वो मेरे को क्या पता, पिताजी ले रहे होंगे। मेरे को भी बहुत डिस्टर्ब हो रहा है। इतना काम रात को आके सोई हूँ, थोड़ा सोने काम और- करोगी? थोड़ा रुई ला के दो ना। पिताजी बहुत जोर से खराटे ले रहे हैं। पिताजी तो सो रहे हैं, आप पे तो खराटे ले रहे हो। तो मैं भी तो सो रहा था, मुझे क्या पता कौन खराटे ले रहा है। खुद को पता चलता है क्या? जाओ सो, डिस्टर्ब मत मैं करो। बोल रही हूँ, विश्वास नहीं हो रहा क्या? रात को शादी से बहुत देर से आया था, मुझे नींद आ रही है। डिस्टर्ब मत करो। सुबह सुबह खराटे कौन ले रहा है? खराटे कौन ले रहा है? डिस्टर्ब मत करो, जाओ सो रहा। तुम सो ना, तुमको क्या मैं पकड़ के रखा हूँ? हाँ, जाओ जाओ ऊपर जाके सो जाओ। अभी मेरे मुझे को बहुत नींद आ रही है। सुनो तो, एक बात मत करो मुझसे। शादी देख देख कर थक गया हूँ मैं। सो जाओ, पर कराटे मत लो उतने जोर से। मैं क्या जानबूझ के लेता हूँ? ऐसा करियो, इसमें मेरा कंट्रोल है क्या? तो क्या किसमें कंट्रोल होगा? इसीलिए मेरे को ऊपर भगाती हो ना रोज। इतना ज्यादा जोर से। लेकिन मैं कराटे नहीं लेता हूँ ऊपर में, तो कोई डिस्टर्ब नहीं करता, किसी को डिस्टर्ब नहीं होता। तो अरे ऐसे कोई कराटे लेते हैं क्या? पागल। मैं सो रही हूँ, मुझे कराटे लिए जा रहे हैं। ओए, क्या कर रहे हो? पागल हो गए क्या? ठंडे में पानी कौन मार? कौन मारा मतलब? हाँ, मैं मारी हूँ? हाँ? ऐसे इंसान को डिस्टर्ब करना अच्छा लगता है क्या? पापा सोए ना, पापा। तुम अपने जगह में जाकर सो ना, तो पानी उन्हें क्यों मार रही हो सुबह सुबह? एक तो कड़ाके की सर्दी पड़ी है और तुम ऊपर से पानी छिड़की हो मेरे ऊपर। खुद हमें डिस्टर्ब कर रहे हैं और खुद फिर मैं डिस्टर्ब कर रहा हूँ? तो छोड़ कर तो मैं घर छोड़ दूँ? चले जाओ इधर से। अरे मैंने कब कहा घर छोड़ दो? टकी कर दो, मैं घर से निकल जाता हूँ। सोने नहीं देता। पानी उन्हें नाक में घुस गया। अभी खराटे सचमुच का खराटे लूंगा। जो अभी तक खराटे तो नहीं ले रहा था, क्या पता खराटे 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 रिकॉर्डिंग करके सुनाना मुझे। मेरे को विश्वास नहीं है जो मैं खराटे लेता हूँ। तब से बोल रहा हूँ कि पिताजी खराटे ले रहे हैं, मेरे को तकलीफ हो रही है। समझ में नहीं आता तुम्हें? ठीक है, आप सो जाओ, मैं हाँ? जाती हूँ ऊपर। कटोर लेके, रुई लेके आओ। मैं जाती हूँ ऊपर, बाय। नहीं ऊपर मत जाओ तुम। बाय बाय, आप सो जाओ आप। तुम पानी क्यों मारी? सुबह पिताजी का मुंह में मारो ना पानी। पापा कहाँ? अभी ले गए कराटे। पापा चुपचाप हो गए हैं, जानते हैं अभी जाग गए होंगे। दोनों झगड़ा कर रहे हैं, इसलिए पापा अभी चुपचाप सोए रहे। पानी मार दो। एक बार पैकेट में पानी लेकर आकर पिताजी के ऊपर डाल दो। आप एक काम करो, नहीं तो बैठी ले रही होगी। सुबह सुबह इतना नहीं, तुम जाके अपने जगह सो जाओ। ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, बहुत ठंड है उधर। तो छोड़ो। एस्बेस्टस का रूम है, बहुत ठंड है। तो आपको भी तो ठंड लगती है ना ऊपर? मैं तो बहुत ठंड बर्दाश्त कर लेता हूँ। तो जब तुम जगह सो, इस बार खराटे नहीं लूंगा और पकड़ लूंगा पिताजी को। जब पिताजी को पकड़ लूंगा। पिताजी खराटे लेते अरे हैं, आप कराटे ले रहे हो, मैं इसलिए ऊपर जाके सोता हूँ।
मैं देखती खुशी हूँ मैं खुशी कौन नहीं खराटे लेता है। मैं खुशी खुशी नहीं सोता हूँ। देखती हूँ मैं कौन खराटे बहुत जोर लेता से खराटे लेते हैं पिताजी। पानी एक हूँ। बाल्टी में ला के रखूंगा, है। देखो। देखती हूँ मैं। फिर क्या खुद करता हूँ, खराटे पिताजी को लेके मैं मेरे नहीं पापा भिगाया। का नाम तो तुम बोल रहे तीनों हो। जन को पानी से भिगाऊंगा अभी। मेरा नींद खराब की है तुमने, मेरा जीना खराब कर दिया। कौन ले रहे खराटे? अभी कौन ले रहा? अभी कौन ले रहा खराटे? कौन मैं? अभी कौन ले रहा खराटे? अभी कौन अरे फिर आ गई हो। कौन ले रहा खराटे? मैं थोड़ा सा अभी कौन ले रहा? अभी कौन ले रहा? गहरी नींद में सोता हूँ, तब तुम आके मेरे को ऐसा हिलाती क्यों हो? हाँ? सुबह तो पानी डालती हो, हिलाती हो, मारती हो, क्या बात है? मेरे को सोने नहीं दोगी क्या? हाँ? अभी कौन खराटे ले रहा? अभी सर पानी लेके आओ, एक बाल्टी पानी लेके आओ जल्दी से, पिताजी को भिगाऊंगा मैं। पिताजी खराटे लेते हैं और मेरे को तुम आकर टॉर्चर कर रही हो। हाँ? मुझे बर्दाश्त है और नाक में पानी घुस गया। हाँ? खराटे में जिंदगी में नहीं लिया कि खराटे चीज क्या होती है, मेरे को पता ही नहीं। खाली पिताजी को, जब से पिताजी आया तब से पता चला खराटे होता है, ऐसे ही होता है, जैसे शेर का जैसा घर घर खड़े। हाँ? अरे खुद खुद ऐसे कर रहे हो। पापा रूठ जाएंगे तो क्या सोचेंगे? जो सच्चाई है वो मैं क्या सच्चाई? बता आप रहा हूँ। खराटे ले रहे हो ना? मैं क्यों खराटे लूंगा? मारो, खराटे ले रहे हो, भागो यहाँ से, भागो यहाँ से। तुम्हें तो मार आप डालोगी निकलो तो क्या? घर से निकलो। हाँ? अब घर से निकलो तो मजाक सोच के रखा है। बोल रहे हो मैं तो आई हूँ। सदी घर से आके मुझे नींद आ रही है इतना जोर से और आप परेशान किए जा रहे हो। पिताजी शादी घर से नहीं आया क्या? आप इधर से निकलो। पिताजी नहीं आया क्या? ऊपर सो जा। अरे फट जाएगा रे। ऊपर सो। एक ही लौता गेंजी है मेरा टी ऊपर शर्ट। सो। ई, ऊपर सो। ठंड लग जाएगी। उफ, क्या कर रही है रे? ठीक से सोने नहीं देगी ये लड़की। भागो यहाँ से, भागो। ऐसा बीवी किसी को ना मिले भगवान। भागो यहाँ से, भागो। भागो। आपको इतना परेशान कोई करता है क्या? मैं इसमें पकड़ लूंगा पिताजी को। मुझे जाने दो, मुझे छोड़ दो। भागो तो रुको रुको रुको, भागा मत। भागो भागो। रुको ना, क्या ठंड है फ्लोर। गाइस, हेलो गाइस गाइस। क्या? गाइस गाइस क्या? वो तो सीलिंग में वेंटिलेटर में मैं कैमरा हाइड करके रखा हूँ। सो गाइस, सुबह मेरा कपड़ा दो, मेरे को कुछ ढकने को दो, मेरे को बताना है सुबह आज का प्रैंक कैसे लगा, बताना है। सुबह प्रैंक। बहुत ठंड लग रही है। जीना आराम कर। मेरी बेटी का कंबल है। दिखा दे, देखिए ठंड हो गई है तो। सो गाइस, कितना आज का परेशान प्रैंक के लिए करते मैं हो आप। बहुत मेहनत किया हूँ और मेहनत का फल मिलना चाहिए। कम से कम वीडियो वायरल होना चाहिए और बहुत सारा लाइक मिलना चाहिए। और पिताजी बहुत कराटे लेते हैं, मैं ऊपर जाता हूँ। पिताजी नहीं लेते, पिताजी नहीं लेते, आप मैं लेते हो। ऊपर जाता हूँ, ऊपर जाके जैसे सो जाता हूँ जैसे सोता था हमेशा। हाँ, तो आज का प्रैंक अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और जो कोई आज नए आए हैं इस चैनल में, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बगल में जो बेल आइकन है ऑल में प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरह इंटरेस्टिंग एंटरटेनिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप पर जल्द पहुँच जाए। ये मेरे को बहुत मारी है, भिगाई है, इसका बदला तो मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में लूँगा। तो आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय गाइस, बाय बाय कर दो। नींद से जब जाग गई हो काम पे लग जाओ। नींद से जगाने का कोई तरीका होता है?
थोड़ा देर मैं सोऊंगी सोची थी आज। चलो कैमरा उतार लेता हूँ, तुम और बकवास मत करो अपना। दिमाग खराब हो गया है मेरा।